गाइस ये देखिए कितना अच्छा ट्रैक्टर है। इधर दो ट्रैक्टर है। अभी इस ट्रैक्टर पे हम वो राउंड बॉल को उठाएंगे। ये जेसीबी की सहायता से उठाएंगे। ये देखिए ये ब्लू ट्रैक्टर है। वे ऊपर चढ़ गए, ये नीचे उतर साइड नीचे। यहाँ आगे साइड करेंगे इसको। अब इसको साइड करेंगे यहाँ पे और जेसीबी की सहायता से राउंड बॉल को उठाएंगे। ट्रैक्टर में उठाएंगे राउंड बॉल को। अभी ये देखिए जेसीबी राउंड बॉल को उठाएगा। ये देखिए ग्रीन कलर की जेसीबी है, कितना अच्छा जेसीबी है। ये देखिए राउंड बॉल को उठा लिया। अभी ट्रैक्टर पे डाल देगा। ट्रैक्टर पे डालने के बाद ये राउंड बॉल को हम रिवर में लेके फेंक देंगे।